तो दोस्तों यहाँ पे 3 पार्सल मुझे रिसीव हुए हैं दोस्तों, जो कि ये फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन से ऑर्डर किए गए थे दोस्तों। ये फ्लिपकार्ट का जो कि फ्री शॉपिंग होता है उससे ऑर्डर किया गया था दोस्तों। देख लीजिए जो कि फ्री, बिल्कुल फ्री में पार्सल मुझे रिसीव हुआ जो कि फ्लिपकार्ट से। तो बारी बारी सभी का ओपन करके देखेंगे किस पर मिलता है। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके और क्लिक करना और आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर पता है कोई भी लुटा दी मैं अपने टेलीग्राम में आपको अपडेट मैं सबसे पहले देता हूँ और मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करना। अनिल भाई ने अपना टैलेंट दोस्तों जो कि पार्सल मिलता है जो कि फ्लिपकार्ट का दोस्तों। इसको सबसे पहले इधर से करते हैं, इसको कट करना देखते हैं इसके अंदर से किस पर से मिलता है जो कि उससे पहला जो पार्सल जो कि भाई लोग देख लीजिए इसके अंदर से इस पास मिला है जो कि ये किसी का होगा नहीं, इसमें वीडियो में मान डाल लिया, इसका डालना नहीं था, आ गया था। जो कि जो पहले पार्सल मिलता है जो कि फ्लिपकार्ट का है जो कि सेल में ऑर्डर हुआ था सब के सब। तो इसको देखते हैं इसके अंदर से, देख लीजिए कि इसके अंदर से कवर मिलता है, बिल नहीं है। तो ये 129 का शायद मेरे ख्याल से था, प्लस मेंबरशिप पे फ्री मतलब फ्री डिलीवरी होती है ना, उसी से ऑर्डर किया गया था जो कि कवर मतलब मार्केट में मिल नहीं रहा था, यहाँ पे ऑर्डर कर दिया गया था जो कि कवर इस वजह से आपको मिलता है। तो इसको भी रखते हैं इसके अंदर। और जो कि फ्लिपकार्ट का मैंने जो पार्सल मिलता है जो कि फ्री शॉपिंग फ्लिपकार्ट को हुआ है उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो इसके लिए जो कि फ्लिपकार्ट से बिल्कुल फ्री पार्सल रिसीव हुआ है। तो उससे पहले मैं आपको बता दूँ जो कि पार्सल रिसीव हुआ है जो कि जो फ्लिपकार्ट का शॉपी एप्लीकेशन चलता है उससे ऊपर मैंने बहुत वीडियो बनाया हूँ, उसको मैं बता देता हूँ कैसे करना। बस सिंपल आपको शॉपी एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, अपने मोबाइल नंबर से लॉगिन करना है। उसके बाद आप 100 रुपये तक का मैक्सिमम 100 रुपये तक आप कैशबैक ले पाएंगे, जितना ज़्यादा आप ऑर्डर कर सकते हैं। बस 100 रुपये तक का कार्ड वैल्यू बनाइएगा, ऑर्डर करिएगा और जैसे रिटर्न पीरियड खत्म होगा आपको मतलब पूरा मतलब कैशबैक आपके अकाउंट में आ जाएगा। 100 रुपये आपको शॉपी में आप उसको रिडीम कर पाएंगे। तो मैंने उसी से ऑर्डर किया था जो कि ये 100 रुपये पड़ा था, तो 100 रुपये मुझे मिला था और वहाँ पे मतलब कैशबैक मिल गया था, एक्स्ट्रा भी 1-2 रुपये कैशबैक मिला था। जितना किया था उससे 1-2 रुपये एक्स्ट्रा ही मिला था जो कि जैसे इसके अंदर से इस पास से मिलती है। तो इसको मैंने ऑर्डर किया था, फ्री मिल रहा था इसलिए मैंने ऑर्डर कर दिया था इस सब का। तो यही कुछ था वीडियो देखने के बाद। दूसरा वीडियो पसंद वीडियो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके उनके अंदर स्वास्थ्य देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।